Good morning everyone and welcome back to another video. So वही है गाइस, अभी मेरा जो बीमार है कल रात बहुत ज़्यादा हो गया था, तो दवाई खा के मैंने रेस्ट किया, कल सोया अच्छे से। उसके बाद फिर सुबह भी वही है, खांसी जुकाम पूरा बहुत ज़्यादा बढ़ गया मेरा। सो आई एम रियली सफरिंग अ लॉट। तो मैंने अभी क्या किया, खाना खाने के बाद दवाई खाया, फिर थोड़ी देर रेस्ट किया, उसके बाद थोड़ा नहा लिया मैंने ना। तो नहाने के बाद थोड़ा फ्रेश फील कर रहा हूँ। सो इसलिए बेड पे अगर पड़ा रहता हूँ तो और बीमार लगती है, तो इसलिए मैं थोड़ा बाहर आया हूँ। अभी गाड़ी वाड़ी धो लूँगा क्योंकि गाड़ी बहुत गंदा है, प्लस स्मेल आ रही है। तो फ़िलहाल तो मैं अभी जा रहा हूँ, आई होप कि जल्दी हो जाए। सो अभी भी 2 घंटा लगेगा कह रहे हैं, बहुत सारे गाड़ियाँ हैं। मेरा नंबर ही ले लो, फ़ोन कर देना। खाली क्या कहते हैं वहाँ पे कार वॉशिंग सेंटर में बोला कि 2 घंटे लग जाएंगे, तो वहाँ तो मैं वेट नहीं कर पाऊँगा 2 घंटे। तो उन लोगों को मैंने अपना फ़ोन नंबर दे दिया और उन लोगों का भी ले लिया है मैंने, ताकि जब वो लोग रेडी हो तो मुझे फ़ोन करके बुलाए तो मैं आ जाऊँगा, क्योंकि यहाँ पे वेट करना बहुत टाइम लगता है और एक तो गाड़ी धोने में भी इतना टाइम लगता है ना, क्या करें। और तो फ़िलहाल तो मैं अपने दीदी के घर जाऊँगा, वहाँ जाके थोड़ा फीका चाय वगैरह पीऊँगा, क्योंकि गरम पीना है। मैं गरम पानी बस सुबह ही पी रहा हूँ, दूसरे टाइम पे पी नहीं रहा हूँ। तो अभी जाके थोड़ा फीका चाय पीऊँगा, उसके बाद रेस्ट करूँगा उधर ही 2 घंटे के आसपास, फिर निकलूँगा मैं। सो वही है गाइस, आज मैं वीडियो सोच रहा था कि वीडियो नहीं बनाऊँ और रेस्ट करूँ सोच रहा था, लेकिन यार मजबूरी है, ये मेरा काम है ना, तो करना तो पड़ेगा ही, नो मैटर व्हाट। तो इसीलिए मैं फ़िलहाल तो दीदी के उधर जाऊंगा एंड देन थोड़ा रेस्ट करता हूँ, और आप लोगों को मिलते हैं थोड़ी देर में गाइस। और मुझे पोम्पोम और रूपम के उधर भी गिफ्ट डिलीवरी करने जाना था, लेकिन मैं नहीं जा पाऊँगा बीमारी के कारण। तो मैंने रूपम को फ़ोन किया था, वो भी बिज़ी है, पोम्पोम को फ़ोन किया था, वो भी बिज़ी है, तो रहने देते हैं। I'll deliver it to them when I'm well। तो ये है नामसाई का सर्किट हाउस, और यहीं पे आर्मी कैंप वगैरह भी है। थोड़ा बहुत नामसाई देख लो आप लोग, इंटीरियर पार्ट्स मैं बाहर से तो बहुत बार दिखाया हूँ। सो ये है थोड़ा अंदर वाला। सो गाइस, आज का भी वही है, काइंड ऑफ डेली एक्टिविटी है। और मैंने जैसे कल की वीडियो में बोला था कि मैं बहुत जल्दी टूर पे जाने वाला हूँ डोंग वैली, जो अरुणाचल प्रदेश का लैंड ऑफ जो राइजिंग सन है, लैंड ऑफ राइजिंग सन कहते हैं। तो वो डोंग वैली है जहाँ पे सबसे पहले राइज होता है। तो मैं आई एम रियली एक्साइटेड फॉर दैट, क्योंकि आई विल बी बैक टू माई ऑल वर्क विच इज़ एक्सप्लोरिंग। तो वही है, थोड़ा बहुत दिखा दिया, नामसाई का एरिया है बस ये। आप लोग को फिर मिलते हैं थोड़ी देर में, अभी तो दीदी के घर जा रहा हूँ। फाइनली मैं अपने दीदी के यहाँ पहुँच गया हूँ, और कितने लोग हैं यार यहाँ पे। एंड दिस इज द मदर। कहाँ है तुम्हारे बच्चे? ओह, सब सो रहे हैं। ओह वाओ, चूहे के बच्चे, वाओ, कुछ दिखता भी नहीं इन लोगों को। ये देखो, मैं शी मस्ट बी ही मस्ट बी ड्रीमिंग। सबका जीवा निकल रहा है। मेरा उंगली ऐसा करेगा क्या? नहीं, लेट देम स्लीप। और यहाँ पे क्या बना रहा है? पान बना रहा है। हाँ, सो गाइस, सो यहाँ पे लोग ओपीएम कंज्यूम करते हैं, तो उसके लिए कुछ बोलते हैं पान वगैरह। सो फाइनली आफ्टर अ लॉन्ग टाइम कॉल आ गया वहाँ से, कार वॉशिंग से। तो अभी गाड़ी धुला लेता हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदा हो रखा है। चलो, इन लोगों को तो देख के मन ही नहीं भरता यार। तो मैं जाके आता हूँ अभी।
बदमाश। सो लेकिन हमने गाड़ी यहाँ दे दी है। अभी थोड़ा इधर ही आसपास कहीं चाय वगैरह पीने जा रहे हैं, बहुत टाइम लगता है इसमें। तो अभी हम लोग यहाँ पे घुगनी वगैरह खा लेंगे। एंड आई गॉट ए वेरी फ्रेंडली कंपेनियन, बहुत ही फ्रेंडली है, पता नहीं कहाँ से आई, लेकिन मेरा छूने का मन नहीं, हाथ धोना पड़ेगा और यहाँ पानी नहीं है, इसलिए बस ऐसे ही खेल रहा हूँ। अभी घुगनी खाएंगे हम और चाय पी लेंगे, थोड़ा रेड टी सिकाचा। सो ये मेरे साथ बहुत देर से खेल रही है, इसलिए इसको खेल रहा है इससे गाय, तो इसलिए इसको थोड़ा बिस्किट खिला लेंगे। चलो ला खा। अबे नहीं खा रहा ये नहीं खाएगा तो मैं ही खा लूँगा ये बिस्किट, तो अब ये भी ले। चलो एंजॉय। तो इसको खिला लेता हूँ गाइस, उसके बाद मिलते हैं, क्योंकि मुझे भी चाय पीना है और क्या कहते हैं पकौड़े वगैरह खाने हैं यहाँ। ये तो पूरा खा के ख़त्म कर रहा है, सो एवरीथिंग विल बी फीडेड टू हिम ओनली। और हमारी फीका चाबी आ गई, और ये है मेरा दोस्त पोलू। ये जब खांसी जुकाम हो रहा हो तो ये रेड टी बहुत ही अच्छा लगता है पीने के लिए। एंड नाउ वी आर एट फॉरेस्ट कॉलोनी ऑफ नामसाई। यहीं से फिर हेलीपैड भी जाते हैं। और मेरे पीछे होटल किनारा जो लास्ट टाइम मोनू और मेरे साथ जो स्कैम हुआ था, आई डोंट वांट टू डिस्कस अबाउट इट, लेकिन कुछ हुआ था हमारे बीच, मैंने वीडियो में भी डाला है। तो उसी के सामने बैठे हैं हम होटल किनारा के पास। तो यहाँ पे अपना ये रेड टी एंजॉय कर रहे हैं, और आंटी अभी बना रही है आलू चॉप, पकौड़े वगैरह और घुगनी, तो भी खा लेंगे, क्योंकि गाड़ी में टाइम लग जाएगा अभी बहुत ज़्यादा। गाड़ी धुलाना इस रियली टाइम टेकिंग वर्क, बहुत ज़्यादा टाइम ले लेता है। सो मीनवाइल विल एंजॉय आवर रेड टी एंड विल वेट फॉर द घुगनी एंड आलू चॉप। कौन सा गाना सुन रहे देखो। इसको भी जीजा जी को मतलब नागालैंड से ये गाना प्यार हो गया इसको भी, यही सुनते रहते हैं आजकल। चाय पिएगा, लाल चाय? सो यहाँ पे आंटी का आलू चॉप भी प्रिपरेशन हो रहा है, बहुत ही अच्छे से बनाया है। इट रियली लुक वेरी टेस्टी। आंटी एक का कितना है? 5 रुपये ना? जीरो म्यूज़िक फेस्टिवल में एक का 30 रुपीज़ देके खाया था। सो फाइनली आवर आलू चॉप इज हियर, गर्मा गर्म एंड झाल वाला चटनी, इसको खा लेते हैं अभी। सो वी आर डन विद आवर आलू चॉप, और अभी अंडा चॉप और घुगनी का बारी। यहाँ पे घुगनी बन रहा है। तुम भी और घुगनी खाने वाला क्या? हाँ, हम तो नहीं छोड़ेगा कुछ भी। सो फाइनली हम लोग का घुगनी भी तैयार हो गया, और भी हो रहा है, और एक प्लेट, और यहाँ पे पकौड़े भी हो रहा है। सब खाएंगे आज, और इस टाइम में बहुत भूख लगता है। और एक प्लेट, और ये सर्दियों में खाने के लिए बहुत ही अच्छा लगता है, गर्मा गर्म। और ये तो खा रहा है अंडा चॉप। सो लाइक गाइस, अभी इतना मज़ा लग रहा है ना हमें खा के, तो प्लेट के ऊपर प्लेट मंगवा रहे हैं हम, क्योंकि बहुत टेस्टी लग रहा है। ऊपर से ठंडा भी है मौसम, और मिर्च और प्याज, बस धनिया की कमी है इस पर। सब लोग बहुत ही अच्छे से खा रहे हैं।
मांग के दोबारा 3-4 राउंड। तो अभी तक अंधेरा भी हो गया और आई होप कि गाड़ी धुल गया होगा। वैसे बहुत टाइम लगाते हैं गाड़ी धुलाने में, तो कॉल कर देगा तो हम लोग जाएंगे फिर। तब तक खा लेते हैं जितना हो सके। तो गाइस बहुत देर से खा रहे हैं। इसने भी बहुत खाया, इसने भी बहुत खाया। मेरा तो अभी तक ख़त्म ही नहीं हुआ। हम लोग बहुत देर से खा रहे हैं और पूरा पेट फुल हो गया। पता नहीं रात को खाना खा पाऊंगा कि नहीं, तो ख़त्म कर लेता हूँ फिर गाड़ी लेने जाऊँगा। ऑलराइट, सो फाइनली आई एम डन। अब जा रहे हैं। बाय बाय दे आंटी। ऑलराइट, सो आई एम वॉकिंग टुवर्ड्स कार वॉशिंग। और ये सब खा के ना गाइस मेरा बीमार थोड़ा बहुत ठीक हो गया। नाक वगैरह, गला वगैरह खुल गया क्योंकि बहुत मिर्च थी और बहुत गर्म था। सो आफ्टर हैविंग ऑल दोस आई एम फीलिंग मच बेटर नाउ, क्योंकि बहुत पसीना निकला मेरा। सो थोड़ा बहुत फ्रेश फील कर रहा हूँ, बट स्टिल देन खांसी और जुकाम तो है अभी भी। सो ये है मेरा कार वॉश। ओके, दिस इज़ माइन। और ये है मेरा दोस्त का। अभी तक हुआ नहीं है। ये मेरा दोस्त का भी देखता हूँ क्योंकि वो कहीं गया है, तो इसका भी नहीं हुआ है अभी तक। बस साबुन लगा के रखा है, सर्फ वगैरह। तो अभी मेरा तो शायद इंटीरियर वाला हो गया, अभी बस बाहर वाला धो रहे हैं। मैंने बोला ना गाइस बहुत टाइम लगता है ये, बहुत ज़्यादा। सो फाइनली बहुत टाइम के बाद हो गया। 2-3 घंटा लग गया। हाँ, अंदर बाहर का रुको, हम बात कराते हैं, रुको। हाँ, इसका अभी क्या कराना था। सो फाइनली आई एम डन विथ वॉशिंग माई कार। वैसे बहुत बार बोल चुका हूँ, काफ़ी टाइम लग गया, बहुत ज़्यादा। दिन को 3 बजे आया था, अभी 6 बजने वाले हैं। सो नाउ आई एम गोइंग टुवर्ड्स होम और मैं वीडियो एंड कर दूँगा। ऑलराइट, फाइनली मैं पहुंच गया हूं और आज का वीडियो यही एंड करूंगा क्योंकि क्या कहते हैं, मेरा तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो रात को ही बहुत ज़्यादा हो जाता है। जैसे अभी मैं थोड़ी देर पहले क्या कहता, आलू कचौड़ी वगैरह, घुगनी वगैरह खाया तो ठीक हो गया, क्योंकि क्योंकि इसमें मिर्च वगैरह थी और बहुत ही गर्म थी, तो पसीना वसीना निकल के बहुत ही अच्छा फील कर रहा था। लेकिन स्टिल इज़ बैक नाउ। सो बेड रेस्ट लूँगा अभी, क्योंकि मुझे कुछ दिन पे टूर पे निकलना है। तो बिफोर दैट आई हैव टू गेट बेटर। सो मैं वही अभी रेस्ट करूँगा और आज का वीडियो मैं यही एंड करूँगा, क्योंकि आई रियली नीड टू टेक केयर ऑफ़ माई सेल्फ, क्योंकि बहुत ज़्यादा हो रहा है। गले में, नाक में, हर जगह से मतलब जल रहा है, लाइक इज़ बर्निंग लाइक एनीथिंग। सो वही है गाइस, आज का वीडियो यही एंड करता हूँ और आप लोगों को मिलते हैं कल एक और नए वीडियो पे। हो सके तो कल, आई एम नॉट श्योर अबाउट दैट। तो गुड नाइट एवरीवन, बाय बाय। Sleep, don't wake up.